राजस्थान के अंदर बांसवाड़ा, भरतपुर, जयपुर और जैसलमेर के अंदर स्वास्थ्य विभाग पे एक बड़ा निशाना साधते हुए अब जनता नजर आ रही है। आपको बताते चले, राजस्थान के अंदर लगातार सिरप से बच्चों की मौत का मामला साफ नजर आ रहा है। इसी के चलते राजस्थान सरकार ने बच्चों की खांसी की दवाओं पर रोक लगा दी है और स्वास्थ्य विभाग ने अलर्ट भी घोषित कर दिया। राजस्थान के सीकर, भरतपुर, बांसवाड़ा और जयपुर जैसे जिलों में हाल ही में सामने आए हैं खांसी के सिरप से जुड़े दर्दनाक हादसों ने राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवालों की बौछार कर दी है। मासूम बच्चों की मौतों और कई की जान पर बनी स्थिति ने केवल अभिभावकों में दहशत पैदा कर दी है। राजस्थान में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर मुफ्त वितरण की जाने वाली दवाओं में से एक कफ सिरप डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप ने जहर का रूप ले लिया है। इसको लेकर धौलपुर चिकित्सा विभाग भी अलर्ट हो गया है और राजस्थान सरकार के जारी दिशा निर्देशों के बाद इस सिरप को बच्चों के लिए लिखना और वितरण बंद कर दिया है। जिला अस्पताल धौलपुर के शिशु एवं बाल रोग डॉक्टर हरिओम गर्ग ने बताया कि स्टोर में एक खांसी का सिरप रखा हुआ है जिसका वितरण बंद कर दिया है। वहीं बच्चों के लिए सिरप को लिखना भी बंद कर दिया है, जिसके लिए अस्पताल के चिकित्सकों को सख्त निर्देश दिए हैं। सिरप का प्रयोग 4 साल से छोटे बच्चों में नहीं कर सकते। डॉक्टर हरिओम गर्ग ने बताया कि किसी परिवार में बड़े व्यक्ति को खांसी हुई है और उन्होंने उस सिरप में से बच्चों को पिला दिया होगा और बच्चों में वजन के मुताबिक डोज दी जाती है। बता दें कि सीकर में पिछले एक सप्ताह से कम 4 बच्चों की हालत बिगड़ने के बाद 2 की मौत हो चुकी है। भरतपुर में 3 और बांसवाड़ा और जयपुर में 2 मामलों में आंकड़े को भयावह बना दिया। कुल मिलाकर राज्य में इस दूसरी सिरप से जुड़ी कम से कम 11 मौतें दर्ज की गई है, जिनमें से अधिकांश मासूम बच्चे हैं। मामले में विपक्षी नेता अशोक गहलोत ने भी ट्वीट कर कहा है कि सरकार की लापरवाही से मासूमों की जान जा रही है। जांच हो लेकिन दोषियों को सजा मिले। यह विवाद राजस्थान की स्वास्थ्य व्यवस्था की पोल खोल रहा है। निःशुल्क दवा योजना, जो मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का प्रमुख वायदा था, वह सवालों के घेरे में है। विशेषज्ञों का मानना है कि दवा आपूर्ति में पारदर्शिता की कमी और गुणवत्ता जांच के ढीले ताने बाने ने यह स्थिति पैदा की है। जैसा कि मीडिया में खबरें आ रही थी कि कुछ सिरप की वजह से बच्चों में जो घटनाएं हुई हैं, तो वो जो कथित डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन सिरप फिलहाल हमने जिला चिकित्सालय के सभी ड्रग स्टोर से हटा दिया गया है और जो वो सिरप किशन फार्मा का था, किशन फार्मा की बाकी दवाइयों पर भी बैन लगा दिया गया है। किशन फार्मा की जो 29 दवाइयाँ हैं उनको ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन जो सेंटर है वहाँ से हटा दिया गया है और ऐसी कोई भी दवाई जो फिलहाल सरकार के द्वारा रोकी गई है, लोगों को नहीं बांटी जा रही है, नहीं वितरित की जा रही है। सभी बच्चों को चिकित्सालय में जो सुरक्षित दवाइयाँ हैं, जो ज़रूरत है वही दवाई लिखी जा रही हैं, वही दवाई बच्चों को दी जा रही है। आम लोग घबराएं नहीं। उनके अगर बच्चों को कोई भी दिक्कत होती है तो चिकित्सक को दिखाएं और चिकित्सक के बताए अनुसार जो दवाई लिखी गई है वही दवाई बच्चों को दें। तो ऐसा करने से निश्चित रूप से बच्चों को स्वास्थ्य लाभ होगा और सभी बच्चे ठीक होंगे।